हेलो। हाय। सीट बेल्ट। ओके। मिरर सिग्नल देन मूव। वैसे मैं घर से मेकअप करके आई थी, बट ठीक है। साइड मिरर्स। पर पता है मुझे ना ये बीच वाला मिरर ज्यादा अच्छा लगता है, इसमें आराम से चेक कर पाती हूँ खुद को। ये मिरर्स दूसरे कार ड्राइवर्स और पेडेस्ट्रियंस के लिए होता है, ये तुम्हारे मेकअप के लिए नहीं है। मैं दूसरे कार ड्राइवर्स और पेडेस्ट्रियंस को अपने कार का मिरर क्यों यूज करने दूं?